हेलो दोस्तों, मेरा नाम राजेश है। आपने तो बहुत सारी ट्रेनों में सफ़र किया होगा और बहुत सारी रेलगाड़ियों में आप बैठे भी होंगे, लेकिन आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से MS वर्ड के अंदर एक रेलगाड़ी यानी कि ट्रेन बनाने का सिंबल बताऊंगा। कैसे बनाना है आपको, सबसे पहले आपको टाइप करना है 1F685, फिर आपको ऑल्ट के साथ X दबाना है। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये आपकी ट्रेन आ चुकी है जो कि बिल्कुल बुलेट ट्रेन की तरह दिखती है। इसमें आप बैठ के सफ़र कर सकते हैं। ऐसी ही बहुत सारी सिंबल्स और ऐसी ही बहुत सारी वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू दोस्तों।